अस्सलाम वालेकुम जी। अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि ये हाइमन रिपेयर या हाइमेनोप्लास्टी क्या चीज़ है। अक्सर हमारी ख़वातीन जो हैं वो इतनी फ़ेमिलियर नहीं है मेडिकल टर्मिनोलॉजी से। तो हाइमन रिपेयर या हाइमन रिकन्स्ट्रक्शन या प्लास्टी जो है, ये एक्चुअली में जो ख़वातीन का कमारापन ख़त्म हो जाता है उसकी रिकन्स्ट्रक्शन है। वो जो झिल्ली है जो डिफ़ाइन करती है कि ख़ातून की जो झिल्ली जिसे हम हाइमन कहते हैं, जिसकी वजह से ये पता चलता है कि ख़ातून कंवारी हैं या नहीं हैं, उसकी रिपेयर या उसकी रिकन्स्ट्रक्शन को हम हाइमन रिपेयर, हाइमेनोप्लास्टी या ये इसको हम इसका नाम देते हैं। तो वजाइनल टाइटनिंग जो है, यानी जो वजाइना का एरिया नीचे से लूज़ हो जाता है डिलीवरीज़ के बाद या DNCs के बाद, या बच्चों की हर कंसेप्शन में जब ख़वातीन वेट गेन करती हैं और फिर कम करती हैं तो उससे भी नीचे का जो एरिया है वो वजाइनल कैनाल लैक्स और लूज़ हो जाती है। तो उसको तो हम लेज़र के ज़रिए से भी काफ़ी हद तक रिपेयर कर देते हैं और बहुत ख़वातीन उन रिज़ल्ट से खुश हैं। लेकिन हाइमन रिपेयर यानी हाइमेनोप्लास्टी और कंवारापन दोबारा वापस लाने की जो सर्जरी है, इससे काफ़ी लोग काफ़ी खौफज़दा हैं। काफ़ी लड़कियां, ख़वातीन इसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस करती रहती हैं। तो मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो बना देनी चाहिए। ये कोई इतनी खौफनाक चीज़ नहीं है। ये सिर्फ 40 मिनट्स की 30 मिनट्स की एक सर्जरी है जो क्लिनिक में ही होती है और उसके बाद आप आराम से अपने घर जा सकती हैं। इसको हम लोकल एनेस्थीसिया में भी कर सकते हैं और जनरल एनेस्थीसिया में भी कर सकते हैं। अमूमन ये मैं अपने क्लिनिक में करती हूँ और ख़वातीन को इससे डरने की या खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है कि ये खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा प्रोसीजर नहीं है। और इस प्रोसीजर को करवाने के बाद आप आराम से उसी दिन घर जा सकती हैं। तो अब ये भी सवाल आता है कि जी हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा प्रोसीजर कैसा होगा और उसके बाद हमारी मतलब फ़र्दर क्या प्रोसीडिंग्स होंगी। तो उसके लिए आप जो वीडियो के साथ दिए गए नंबर्स हैं उनके ऊपर रब्ता कीजिए। मेरी टीम जो है वो आपको अपॉइंटमेंट देगी और फ़र्स्ट कंसल्टेशन जो है वो हमने फ्री रखी हुई है ताकि आप आराम से आ सकें, अपना एग्ज़ामिनेशन करवाएं, चेकअप करवाएं और चेकअप के बाद, पेल्विक चेकअप के बाद आपको पूरी सिचुएशन एक्सप्लेन कर दी जाएगी और इस प्रोसीजर के बारे में आपको फ़र्दर फिर मैं क्लिनिक में गाइड करूँगी।